कर्पूरिगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। नीलां श्यामलं कोमलं सीतासमारोपितवामि भागं पाण्डवमहासहायकचारिचापं नमामि रामं रघुवंशनाथं। त्वमेव माता च पिता त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव सर्वं मम देवदेव। मङ्गलभवने अमङ्गलहारी त्रिभुवन सुदशरथ अजर बिहारी। पहले एपिसोड में राजा की और वो कपटी मुनि की बात चल रही थी। अब यहाँ से आगे कपटी मुनि अपना परिचय कैसे कैसे दे रहे हैं। कह नृप जय विज्ञान निधाना, तुम सार के गलित अभिमाना। सदा रहो अपन्यो दुर्याए, सब विद कुशल कुबेहु मनाए। राजा ने कहा, जो आपके सदृश विज्ञान के निधान और सर्वताभिमान रहते होते हैं, वे अपने स्वरूप को सदा छिपाए रहते हैं, क्योंकि कुबेश बनाकर रहने में भी सब तरह से कल्याण है। प्रकंठ संत वेश से मान होने की संभावना और मान से पतन की। ते कहे संत सुत टेरे, परम अकिंचन प्रिय हर केरे। तुम सम अधन भिखारी अगेया, होत विरंच से वे संदेया। इसी से तो संत और वेद पुकार कर कहते हैं कि परम सर्वथा अहंकार ममता और मान रहित ही भगवान को प्रिय होते हैं। आप सरी के निर्धन भिखारी और गृहहीनों को देखकर ब्रह्मा और शिव जी को भी संदेह हो जाता है। जोश सोश तव चरण नमामि, मोह पर कृपा करऊँ अब स्वामी। सहज प्रीति भूपत की देखी, आप विषय विश्वास विषय की। और राजा ने बहुत उनसे नमस्कार किया और राजा बहुत ही निर्मल वाणी से अपने ऊपर राजा की स्वाभाविक प्रीति और अपने विषय को अधिक विश्वास देखकर अब वो क्या बोले मुनि जी। सब प्रकार राजेऊ अपनाई, बोले अधिक स्नेह जनाई। सुन सत्य भाव कहूँ मैं पाला, यहाँ बसत बीसे बहु काला। बोला फिर इस तरह से बोले कि जैसे राजा को बहकाने के उस समय कि मैं यहाँ बहुत साल से तपस्या कर रहा हूँ। अब लग मोई न मिले कोई, मैं न जनाऊँ कहो। लोक मान्यता अनल सम कर तप कानन दाऊँ। सियावर राम जय जय राम, मैं मेरे प्रभु राम जय जय राम। तुलसी देख सुबेश, भूले मूढ़ न चतुर नर। सुंदर के पेक वचन सुधा सम असन है। अब लग मोहि न मिले कोई, मैं न जनाव्यूँ खाऊ। अब तक ना तो मुझे मिला है और ना मैं किसी के सामने प्रकट होना चाहता हूँ, क्योंकि लोकों में प्रतिष्ठा अग्नि के समान है, जो तपरूपी वन को भस्म कर डालती है। तो हे राजन, ना तो मैं किसी से मिलता हूँ और ना अपने बारे में किसी को बताता हूँ। तुलसीदास जी कहते हैं, सुंदर वेश देखकर मूढ़ तो मूढ़ ही है, चतुर मनुष्य भी धोखा खा जाते हैं। सुंदर मोर को देखो, उसके वचन तो अमृत के समान है, पर उसका आहार, मोर को देखते हो भी घरों में भी रहता है, सुंदर भी है, पंख भी सुंदर हैं, और उसका आहार तो सांप को भी खा जाता है। ताते गुपत रहेउ जग माही, हर तज के मत प्रयोजन नाही। प्रभु जानत सब विनय जनाए, कहो कवन सिद्ध लोक रिझाए। तुम सुच सुमते परम प्रिय मोरे, प्रीत प्रतीत मोहि पर तोरे। अब जो तात दुरावहूँ तो ही, धारण दोष घटई अति मोही। तुम पवित्र सुंदर बुद्धि वाले हो, इससे मुझे बहुत ही प्यार है और तुम्हारी मुझ पर प्रीति और विश्वास है। हे तात, अब यदि मैं तुमसे कुछ छिपाता हूँ तो मुझे बहुत ही भयानक दोष लगेगा। जिम जिम तापस कथई उदासा, तिम तिम नृपें उपजे विश्वासा। जो जो वो कथा कर रहे हैं और राजा को बहुत विश्वास होता जा रहा है। देखा स्वे बस कर्म मन ज्ञानी, तब बोला तापस बग ध्यानी। नाम हमारा एक दन भाई, सुन नृप बोले मुन सिर नाई। कहु नाम कर अरत बखानी, मोय सेवक अति आपन जानी। हे भाई, हमारा नाम एक तनु है। यह सुनकर राजा ने फिर से नवाकर, मुझे अपने अत्यंत अनुरागी सेवक जानकर अपने नाम का अर्थ समझा कर कहिए।
आदि सृष्टि उपजी जभे तब उत्पत भय मोर, नाम एक तन हेत ते देह न धरी बहोर। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। और कपटी वेश वाले साधु जी ने अपना परिचय कैसे दिया? जब सबसे पहले सृष्टि उत्पन्न हुई थी तभी मेरी उत्पत्ति हुई थी, तब से मैंने फिर दूसरी देह नहीं धारण की, इसी से मेरा नाम एक तनु है। जय हो प्रभु। जनि आचरज करहु मन माही, सुत तपते दुर्ल कुछ नाही। जन आचरज करहु मन माही, जो लोग आचरज करते हैं, सुत तपते दुर्लभ कुछ नाही। हे पुत्र, तप के बल से कोई भी आश्चर्य नहीं है। राजा को ऐसे बोला। और तप बल ते जग सिरजहि विधाता, और ऐसे ऐसे उदाहरण दिए। देखिए, तप बल ते जग सिरजहि विधाता, तप बल विष्णु भये परिताता। हे पुत्र, मन में आशय मत करो, तप के बल से दुर्लभ नहीं है। तप के बल से ब्रह्मा जगत को रचते हैं और तप के बल से विष्णु उनका पालन करते हैं। तप बल सम करें संहारा, तप के अगम न कुछ संसारा। भई नृपै सुनि अति अनुरागा, कथा पुराण कहीं सुलागा। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथि अजर बिहारी। तपी के बल से रुद्र संहार करते हैं। संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो तप से ना मिल सके। ये सुनकर राजा को बड़ा अनुराग हुआ। तब वह पुरानी कथाएं कहने लगा। कर्म धर्म इतिहास अनेका, करुण रूपम व्रत विवेका। उद्भव पालन प्रलय कहानी, कही सी अमित आचरज बखानी। सुन मही प्रतापस बल बहु, आपन नाम कहन तब लेहु। कहता पसनप जानहु तो, कीनिस कपट लाग बल महु। राजा सुनकर उस तपस्वी के वश में हो गया और वह अपना नाम बताने लगा। तपस्वी ने कहा, राजन, मैं तुमको जानता हूँ, तुमने कपट किया है, वो मुझे अच्छा नहीं लगा। तुमने अपने को मंत्री बताया था। सुन महिषी यस नीत, जय तैन नाम ने कहे नरप। मोहित है पैर अत प्रीत, सोई चतुरता विचारे। तब सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथि अजरे बिहारी। हे राजन, सुनो, ऐसी नीति है कि राजा लोग जहाँ तहाँ अपना नाम नहीं कहते। तुम्हारी वह चतुराई समझकर तुम पर मेरा और बड़ा प्रेम हो गया। नाम तुम्हारे प्रताप दिनेशा, सत्य केतु तब पिता नरेशा। गुरु प्रसाद सब जाने हूँ राजा, कहूँ न आपन जाने अकाजा। तुम्हारा नाम प्रताप भानु में महाराजा सत्यकेशु तुम्हारे पिता थे। हे राजन, गुरु की कृपा से मैं सब जानता हूँ, पर अपनी हानि समझकर कहता नहीं। देखता ते तब सहज सुधाई, प्रीत प्रतीत न निपुण हृदय। उपजी परि ममता मन मोरे, कयु कथा निज पूछूं तोरे। हे तुम्हारा स्वाभाविक सीधापन, प्रेम, विश्वास और नीति में निपुणता देख कर मेरे मन में तुम्हारे ऊपर बड़ी ममता उत्पन्न हो गई, इसलिए मैंने तुम्हारे पूछने पर अपनी कथा कहता हूँ। अप्रसन्न में संशय नाई, मांग जो भूप भाव मन माही। सुन सुवचन भूपति हरिसाना, गै पद विनय कीन विध नाना। अब मैं प्रसन्न हूँ, इसमें संदेह न करना। हे राजन, जो मन को भाव है वही मांग लो। सुंदर प्रिय वचन सुनकर राजा हर्षित हो गया और पैर पकड़कर उसने बहुत प्रकार से विनती की। कृपा सिंध मन दर्शन तोरे, चार पदारथ करतल मोरे। राजा इतना हो गया कि क्या बोल रहे हैं। कृपा सिंध मन दर्शन तोरे, चार पदारथ करतल मोरे। प्रभु तदाप प्रसन्न विलोकी, मांगी अगम बर होए अशोकी। हे दया सागर मुनि, आपके दर्शन ही चारों पदार्थ, चार पदार्थ क्या होते हैं? अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष मेरी मुट्ठी में आ गए। तो भी स्वामी प्रसन्न देखकर मैं ये दुर्लभ वर मांग कर शोक रहित हो जाऊं। जरा मरण दुख रहत तन, समरजते जन को। एक छत्र रिपहीन में राज कल्प सत हो। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। मेरी शरीर वृद्धावस्था, मृत्यु और दुख से रहित हो जाए, मुझे युद्ध में कोई जीत ना सके
और पृथ्वी और मेरा 100 कल्प तक एक छत्र अकंटक राज हो, ऐसा राजा ने मांगा। कह तापस नृप ऐसे होई कारण एक कठिन सुन सोहू, कालों तू पद नाहे सीसा एक विप्र कुल छाड़ महिषा। तपस्वी ने कहा, हे राजन, ऐसा ही होगा, पर एक बात कठिन है, उसे भी सुन लो। हे पृथ्वी के स्वामी, केवल ब्राह्मण कुल को छोड़कर काल भी तुम्हारे चरणों में सिर नवाएगा। तपफल विप्र सदा बरियारा, तिनके कोई उप न कोई रखवारा। जो विप्रे बस करे हूँ नरेशा, तो तुम बस विद विष्णु महेशा। तप के बल पर ब्राह्मण सदा बलवान रहते हैं, उनके क्रोध से रक्षा करने वाला कोई नहीं है। हे नरपति, यदि तुम ब्राह्मण को वश कर लो तो ब्रह्मा विष्णु महेश भी तुम्हारे अधीन हो जाएंगे। चल न ब्रह्म कुल सन बरियाई, सत्य कहूँ दोई भुजा उठाई। विप्र श्राप बिन सुन मह पाला, तोर नाश नहीं कबने हु काला। ब्राह्मण कुल से जोर जबरदस्ती नहीं चल सकती, मैं दोनों भुजा उठाकर सत्य कहता हूँ। हे राजन सुनो, ब्राह्मण के साथ बिना तुम्हारा नाश किसी काल में नहीं होगा। हर्षिवराय वचन सुनतासु, नात न होय मोरी अविनाशु। तब प्रसाद प्रभु कृपा निधाना, मोकऊँ सर्व काल कल्याणा। राजा उसके वचन सुनकर बड़ा प्रसन्न हुआ और कहने लगा, हे स्वामी, मेरा नाश अब नहीं होगा। हे कृपा निधान प्रभु, आपकी कृपा से मेरा सब समय कल्याण होगा। हे वंश के कपटि मुनि भोला, कुटिल बहोर मिलब हमारे बहु लाभ निज कहो न हमें न खोर। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, रुद्र बहु सो दशरथ अजर बिहारी। ताते में तो ही पर जहूँ राजा, कहे कथा तब परम अकाजा। छठे श्रवण ये परत कहानी, नास तुम्हारे सत्यम अंबानी। और अब के क्या कह दिया, हे राजन, मैं तुमको इसलिए मना करता हूँ कि इस प्रसंग को कहने से तुम्हारी बड़ी हानि होगी। छठे कान में ये बात पढ़ते ही तुम्हारा नाश हो जाएगा, मेरा ये वचन सत्य जानना। यह प्रकटे अथवा दुजश्रापा, नाश तोर सुन भानु प्रतापा। आने उपाय निधन तब नाही, जो हरिहर को पे मन माई। हे प्रताप भानु सुनो, इस बात को प्रकट करने से अथवा ब्राह्मणों के शाप से तुम्हारा नाश होगा, और किसी उपाय से चाहे ब्रह्मा और शंकर भी मन में क्रोध करें, तुम्हारी मृत्यु नहीं होगी। सत्यनाथ पद गए नृप भाषा, दुज गुरु कोप कहूँ को राखा। राखूं गुरु जो कोप विधाता, गुरु विरोध न कहूँ जग त्राता। राजा ने मुनि के चरण पकड़कर, हे स्वामी, सत्य ही ब्राह्मण और गुरु के क्रोध से कहिए कौन रक्षा कर सकता है। यदि ब्रह्मा भी क्रोध करें तो गुरु बचा लेते हैं, पर गुरु से विरोध करने पर जगत में कोई भी बचाने वाला नहीं है। तो गुरु से कभी बैर नहीं करना चाहिए। जो न चलब हम कहें तुम्हारे, होई नाश न सोचे हमारे। एक डर डर पत मन मोरा, प्रभु मह देव श्रापी अति घोरा। यदि मैं आपके कथन के अनुसार नहीं चलूंगा तो मेरा नाश हो जाए, मुझे इसकी चिंता नहीं। मेरा मन तो हे प्रभु एक ही डर से डर रहा है कि ब्राह्मणों का शाप बड़ा भयानक होता है। होई विप्र बस कवन विद, कहो कृपा कर सोई। तुम तज दीन दयाल निज, हितु न देखूं कोई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। जब ज़्यादा देर हो जाती है किसी भी उसमें समझाते समझाते, तो फिर राजा पूछ रहे हैं कि कोई तो इसका उपाय होगा। जैसे हम साधु संतों के पास जाते हैं, पहले तो अपनी कथा पूरी बता देते हैं, फिर कहते हैं कि कोई इसका उपाय तो होगा। सुन नृप विवद जतन जग माही, कृपा सष्ट साध्य पुन होई कि नाही। यह एक अति सुगम उपाय ताय, परंत एक कठिनाई। तपस्वी ने कहा, हे राजन सुनो, संसार में उपाय तो बहुत हैं, पर वे कष्ट साध्य हैं, और इस पर सिद्ध हो जाएं या ना हो उसकी निश्चित नहीं है। हाँ, एक उपाय बहुत सहज है, परंतु उसमें भी एक कठिनता है। ममाधीन जुगत नृप सोई, मोर जाब तब नगर न होई। आज लगे अर जब ते भयु, काय के ग्रग ग्राम न गयो। हे राजन, वह युक्ति तो मेरे हाथ है, पर मेरा जाना तुम्हारे नगर में हो नहीं सकता। जब से पैदा हुआ हूँ तब से आज तक मैं किसी के अथवा गांव नहीं गया। जो न जाऊं तब होए अकाजू, बना आए असमंजन आंसू। सुन महिष बोले मृदवानी, नाथ निगम अस नीत बखानी। परंतु यदि नहीं जाता हूं तो तुम्हारा काम बिगड़ता है। आज ये बड़ा
असमंजस आ पड़ा है। ये सुनकर राजा कोमल वाणी से बोले, हे नाथ, वेदों में ऐसी नीति गई है। अब राजा भी अपनी बात कह रहे हैं। बड़े सने लगहों पर कर ही गिर निज शरण सदा त्रन धरी, जलिद अगाध मोले बहु फेनु संतत धरन धरत सिर रेनु। बड़े लोग छोटों पर स्नेह करते हैं। पर्वत अपने सिरों पर सदा तृण को धारण किए रहते हैं। अगाध समुद्र अपने मस्तक पर फैन को धारण करता है और धरती अपने सिर पर सदा धूल को धारण किए रहती है। हंस के गए नरेश पद स्वामी हो कृपाल, मोहि लागे दुख सहयो प्रभु सज्जन दीन दयाल, सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवने अमंगल हारी, त्रिबहु सुदशरथ अजर बिहारी। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बोलो भाई सब संतन की जय।